हेलो गाइस, वेलकम बैक टू मानव रवीना व्लॉग्स। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आया था बाइक की सर्विस कराने के लिए। बहुत दिन हो गया था, बाइक सर्विस हुई नहीं थी। मैं बहुत टाइम से सोच रहा था बाइक सर्विस कराऊं, तो टाइम मिल नहीं पा रहा था। आज जैसे तैसे करके मैंने टाइम निकाला। मैं आपको दिखा देता हूँ मैं कहाँ पे हूँ। ये है सूरजपुर परी चौक और ऐसी कुछ लोकेशन है। तो गाइस, ये अभी एक ऑर्डर आया है फ्लिपकार्ट से और इसमें देखते हैं और इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। चलो अनबॉक्सिंग भी कैसे हो रही है इसकी। तो गाइस, अनबॉक्सिंग हो गई है और ये है सनस्क्रीन है और फॉक्सटेल। तो ओके, यूज करके देखेंगे कैसी है। चलो सो गाइस, ये मेरी बाइक है और ये है हीरो की पैशन एक्स प्रो। सो इसको मैं ज़्यादा चलाता नहीं हूँ और मैंने इसको 2 महीने से चलाया नहीं है। तो आप देखिए कितनी धूल जम गई है। आज इस बाइक की सर्विस होने जा रही है, तो इस बाइक की वजह से मैं नीचे जा भी नहीं पाता था। ये मोस्टली मैंने ऐसी सब्जी वगैरह लाने के लिए रखी रहती है बाइक, तो ये बहुत टाइम से चलाई नहीं और आज इसकी सर्विस कराते हैं। तो बहुत गंदी हो रही कि थोड़ा सा साफ़ करूँगा और फिर चलते हैं। सो ये बाइक मैंने ली थी एक दिन में और कोई प्लान नहीं था बाइक लेने का, लेकिन मैंने ऐसी बाइक लेने का कोई प्लान था नहीं मेरा ऐसा। तो ये बाइक मैंने ऐसी सब्जी वगैरह के लिए ली थी। जब हम बाहर जाते हैं तो घर के काम करने के लिए, तो उसके लिए काम आ जाती है लोकल में घूमने के लिए। तो ये बाइक उसी के लिए रखी हुई थी और आप कंडीशन देखिए, मैंने 2 महीने से चलाई नहीं है बाइक। और इसको थोड़ा साफ़ करते हैं और इसकी सर्विस कराते हैं। मैं आपको सर्विस दिखाऊंगा कि सर्विस कितने की आई है, सर्विस में कितना खर्चा आया है। तो अभी चलते हैं, दिखाता हूँ। चलो इसको थोड़ा साफ़ करता हूँ, फिर चलते हैं सर्विस के लिए। तो बाइक हो गई है स्टार्ट। इसका मतलब इसकी बैटरी तो ठीक है और ये बाइक चल भी गई है। 14,859, 15,000 होने ही वाले हैं। तो बाइक स्टार्ट तो हो गई है और मैंने इसे साफ़ कर लिया, थोड़ा थोड़ा पानी मार दिया था इस पर। तो इसकी सर्विस कराते हैं और मैं आपको सर्विस दिखाता हूँ कितनी कॉस्ट आती है। बहुत बुरी कंडीशन हो रही है बाइक की। थोड़ा इसका बैटरी भी चेक कराऊंगा। सो यहाँ पे काम चल रहा है, इसीलिए गाड़ियों में धूल जम जाती है। लुक एट द कंडीशन गाइस। अभी इसकी सर्विस होगी तो मैं आपको दिखाता हूँ। फिर से इसको स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं। लेट्स सी होती नहीं होती है। तो भाई आ गया बाइक टेस्ट करके। अभी देखते हैं बाइक में क्या क्या प्रॉब्लम निकलती है। कोई आ रहे हैं तो नहीं बैठे ना, पहले 1 मिनट को हाथ दो। मिस्त्री
2 घंटे तो बैठी है। खोलो खोलो। पिछले चांस में ना रखी नहीं, पिछले चांस रखी नहीं। दिखा दो कौन कौन सा है।
दिखाना कौन कौन सा है। ये कितने कितने वाले हैं? कितने कितने के? असलिया सो बाइक की सर्विस हो चुकी है और इसकी कॉस्ट आई है 600 रुपये। मुझे सर्विस कॉस्ट पड़ गई है 600 रुपये। सो इसमें चेंज हुआ है, इसमें एयर फिल्टर इसमें चेंज नहीं हुआ है, एयर फिल्टर इसका सही था। और इंजन ऑयल चेंज कराया है, तो इंजन ऑयल मुझे कॉस्ट कराया 300 का एंड 200 रुपये उन्होंने सर्विस चार्ज लिए हैं। और मैंने इसकी थ्रोटल बॉडी क्लीन भी करवाई है। इसमें एक इसकी हेडलाइट का इशू आ रहा था, तो मैंने बल्ब चेंज कराया। इसमें नया बल्ब लगा है, वो 100 रुपये का कॉस्ट पड़ा है मुझे। सो टोटल इसकी कॉस्टिंग मुझे 600 रुपये पड़ गई है सर्विसिंग, और काफ़ी डिसेंट अमाउंट है। सो काफ़ी टाइम बाद मैंने सर्विस कराई इस बाइक की और आज ही चलाई है। तो मैं अभी आया हूँ यहाँ पे, और ये नोएडा, मुझे नोएडा की एक बात बहुत अच्छी लगती है कि यहाँ पे ग्रीनरी इन्होंने करी हुई है। जैसे अगर ये वन वे है और उधर की साइड भी वन वे है, सो बीच में हमेशा आपको पेड़ पौधे दिखेंगे। पूरा नोएडा में आप देखोगे तो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है नोएडा की, कि इन्होंने ग्रीनरी कर रखी है।
तो अच्छा भी लगता है ड्राइव करने में। और देखो कितनी खाली रोड है। इस बाइक को टोटल 6 इयर्स हो गए और मैंने नवंबर 2018 में परचेज़ करी थी, तो 2024 नवंबर में इसको 6 साल हो गए कंप्लीट। और मैंने इसको अभी तक 15,000 चलने वाली है ऑलमोस्ट 6 साल में। तो मेरी रनिंग ज़्यादा है नहीं, बाइक मेरी वैसे भी लोकल ही चलती है, ज़्यादा चलती नहीं है। 250 किलोमीटर मैंने इसको मैक्सिमम चलाया है 1 गो में। सो मैंने इसको मल्टीपल टाइम 250 किलोमीटर चलाया 1 गो में। और इस बाइक के स्पीडोमीटर पे इस पर छोटा सा एक डिजिटल मीटर भी है। सो इसके वहाँ पे हमेशा सर्विसिंग का साइन आता था, जैसा सेटिंग का साइन आता है सर्विसिंग का हमेशा साइन आता था। तो वो भी इस बार रिजॉल्व हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ ऑन करके। सो ये जो आपको दिख रहा है वो हट चुका है और आपको ऐसा कोई साइन आ नहीं रहा है इस पर। सो बाइक ऑलमोस्ट 15,000 चलने वाली है। सो बाइक अभी मैंने यहाँ पे खड़ी करी है और यहाँ पे स्पोर्ट्स भी चल रहा है और यहाँ पे क्रिकेट चल रहा है, आप देख सकते हैं। नेट प्रैक्टिस चल रही है बच्चों की। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो को यहीं एंड करता हूँ। सो ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट कर देना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को, अगर आप चैनल पे नए हैं। तो अभी चलता हूँ, मैं पार्किंग पे लगाता हूँ बाइक। अगर इस वीडियो पे 1000 कमेंट आ गए तो मैं इस बाइक को बेच के एक दूसरी बाइक ले लूँगा, सुपर बाइक। सो अगर आप 1000 कमेंट कर दोगे तो बाइक को मैं सेल करके सुपर बाइक ले लूँगा। सो ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट कर दीजिए और देखते हैं कितने कमेंट आते हैं इस व्लॉग में। थैंक यू सो मच। क्या बोला तूने? सर्वो का इसी को डालता है।